अस्सलामुअलैकुम। आर्ट्स की तरफ से आ गए इस पपी को रेस्क्यू करने के लिए। देखें, और इसको बहुत ज़्यादा कंडीशन बैड हुई है, इसे एक्सीडेंट हुआ है और ये देखें बहुत ज़्यादा बैड कंडीशन में लेटा हुआ बेचारा। इसको भी हम शेल्टर लेके जाते हैं, इसका ट्रीटमेंट वगैरह कराते हैं, डॉक्टर को चेक कराते हैं। थैंक यू। कर लिया। और जी भाई, क्या कहना चाहेंगे आप आर्ट्स के बारे में? मैंने आर्ट्स को कांटेक्ट किया था, मुझे डॉगी रेस्क्यू करवाना था, इंजर्ड मिला था, तो इनको मैंने कांटेक्ट किया, उन्होंने फौरन रिस्पॉन्स दिया मुझे और अभी आके कलेक्ट करके लेके जा रहे हैं। तो आपकी अल्लाह की अमान है। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।